या अल्लाह, जिसने मुझे कॉल किया उसे सारे जहान की खुशियां नसीब फरमा। या अल्लाह, हमारे मुल्क में अमन और सुकून अता फरमा। ऐ परवरदिगार, हमें आपस में भाईचारा नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, वबाओं और बीमारियों से हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह, मुझे सही नमाज अता फरमा। ऐ परवरदिगार, हलाल रिज़्क़ अता फरमा। या अल्लाह, दुनिया और आखिरत की तमाम भलाइयाँ नसीब फरमा। ऐ अल्लाह, मरने के वक्त जुबान पर कलमा तैयबा जारी फरमा। या अल्लाह, तकवा और परहेजगारी अता फरमा। ऐ परवरदिगार, ईमान कामिल नसीब फरमा। या अल्लाह, हमारे दिलों में ईमान की शम्मा रोशन फरमा। ऐ परवरदिगार, दुनिया और आखिरत की तमाम भलाइयाँ नसीब फरमा। आमीन।